फिल्मों में ट्रेन के सीन्स कैसे शूट किए जाते हैं, क्या वो रियल होते हैं? तो इसका आंसर है नहीं, क्योंकि रियल प्लेटफॉर्म में शूट करने के लिए सब कुछ खाली करना पड़ेगा, जिससे लोगों को काफी ज्यादा नुकसान होगा। और रियल ट्रेन में शूट करना काफी रिस्की है, इसलिए ट्रेन सीन के जो मूवीज होते हैं वो SGI से बनाए जाते हैं या फिर एक फेक स्टेशन बनाया जाता है, बिल्कुल रियल स्टेशन जैसा। और जो ट्रेन होती है वो बस एक बोगी की होती है और उसमें बस के टायर होते हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे बस 1 मिनट का सीन बनाने के लिए पूरा ट्रेन स्टेशन बनाते हैं, तो क्या ये वेस्ट नहीं होगा? तो ये जो स्टेशन बनाते हैं वो हमेशा के लिए बनाते हैं और उसी सेम स्टेशन में कई फिल्म की शूटिंग होती है। बस